अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है नुमान और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रो टेक्निकल। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस इमरजेंसी लाइट को किस तरह से रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। पहले स्टेप में हमने करना ये है कि इसका ये जो बैटरी लगी हुई है इसको चेक करना है। ज़्यादातर इसका जो प्रॉब्लम होता है वो इसकी बैटरी में ही आता है। ये इसके दो पॉइंट हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, और हम इसके जो सेल के वोल्ट हैं उनको चेक करेंगे। इसके वोल्ट तकरीबन ठीक हैं, 2.6 वोल्ट दे रहा है। ये वोल्ट थोड़े कम है, बहरहाल बैटरी को चलना चाहिए। इसके बाद हम इसका ये जो आगे बल्ब है इसको चेक करेंगे। ये जो इसका बल्ब है, हम इसके बल्ब को चेक करेंगे। इसके ये जो दो स्क्रू हैं इनको हम खोल कर इसका ये जो बल्ब है इसको चेक करेंगे। यहाँ पे ये 2.4 वोल्ट दे रहा है। इसका मतलब है इसका और कोई प्रॉब्लम नहीं, इसका ये जो बल्ब है ये जो है जल गया है। अब हम इसके बल्ब को चेंज करेंगे। अब हम नए लेज़र को इसके साथ फिट करेंगे। तो इस तरह से दोस्तों हम इस बैटरी को चेक करके ठीक कर सकते हैं।